दोस्तों, मोमबत्ती और सोल्डरिंग आयरन से चार्जिंग जैक लगाना सीखें। दोस्तों, अगर आप इस फील्ड पर नए हैं तो प्लीज़ आप इसे ट्राई ना करें। दोस्तों, किसी भी मोबाइल के चार्जिंग पिन को एक मोमबत्ती और सोल्डरिंग आयरन के माध्यम से आप चार्जिंग जैक लगाना सीख जाएंगे। एक मोमबत्ती लेकर इसको जला लेंगे, जैसे कि आप देख रहे हैं। जैसे कि मोमबत्ती जल चुकी है और इसके चार्जिंग पिन में अच्छे से पेस्ट को कुछ इस तरीके से अप्लाई करेंगे, जिससे कंपोनेंट ओवरहीट ना हो। अच्छी तरह से अप्लाई करें। दोस्तों, जल्दीबाजी ना करें, सावधानी पूर्वक ही इस काम को करें। इसके ऊपर कुछ इस तरीके से रख के एक चिमटी के सहायता से धीरे धीरे मूव करें। देखते रहिए। दोस्तों, जैसे कि इसका पत्ता नहीं निकाला था बटन के। दोस्तों, इस पत्ते को निकाल कर रख लेते हैं। दोस्तों, जैसे कि मैं निकाल चुका हूँ और कुछ इस तरीके से इसको चिमटे के माध्यम से पकड़ लेंगे और ज़्यादा खींचेंगे नहीं तो प्रिंट डैमेज हो सकते हैं। दोस्तों, जल्द ही कुछ ही सेकंड के अंदर निकल जाएगा। जैसे कि आप लाइव देख रहे हैं, इसमें कोई कट नहीं है। इस वीडियो पर देखते रहिए। दोस्तों, जैसे कि आसानी से निकल चुका है। इसके प्रिंट सभी हैं, इसके एक भी प्रिंट नहीं टूटे हुए हैं, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। दोस्तों, जैसे कि पुरानी वाली में एक एक्सपेरिमेंट के माध्यम से को दिखा रहा था, इसको मैं पुनः उसी में लगाकर आपको दिखा रहा हूँ। अच्छी तरीके से सोल्डरिंग को एक दूसरे से टच ना रहें। दोस्तों, इस काम को करते हुए जल्दीबाजी ना करें। जैसे कि इसकी प्रिंट को एक पेस्ट लगाकर थोड़ा सा क्लीन करेंगे, जैसे कि आप देख रहे हैं। दोस्तों, चार्जिंग पिन लगाना बहुत ही आसान है। कुछ इस तरीके से आपको इसकी प्रिंट को साफ कर लेना है। एक दूसरे से अटैच न रहें, अन्यथा फोन डेड पड़ सकता है। सभी प्रिंट को अच्छे से देखकर ही फिक्स करें। दोस्तों, फिर से हम मोमबत्ती जलाकर इस चार्जिंग जैक को फिक्स करेंगे। मोमबत्ती जल चुकी है और इस पुरानी वाली चार्जिंग पिन को हम पुनः इसमें फिक्स करेंगे। जैसे कि पुरानी वाली चार्जिंग जैक है, हम इसको फिक्स कर रहे हैं कुछ इस तरीके से। दोस्तों, इसकी ऊंचाई अपने को इसकी हीट के मुताबिक ही रखना होगा, जिससे हमारा बोर्ड
जले नहीं। दोस्तों कुछ इस तरीके से चार्जिंग जैक को इसके ऊपर रखकर एक चिमटी के माध्यम से इसको फिक्स करेंगे। दोस्तों जैसे फिक्स होना स्टार्ट हो गया है, कुछ इस तरीके से इसको प्रेस करेंगे और यह आसानी से फिक्स हो जाएगी। दोस्तों जैसे यह थोड़ा सा भी उठा हुआ है, इसको अच्छी तरीके से इसके बोर्ड में फिक्स करना है। ऐसे ऊपर से प्रेस करना है, कुछ इस तरीके से। दोस्तों ये फिक्स हो चुकी है और इसको हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। ठंडा हो जाए इसके बाद ही इसमें चार्जिंग कनेक्ट करें, अन्यथा हीट होने के कारण कोई भी कंपोनेंट शॉर्ट हो सकता है। दोस्तों इसमें हम चार्ज में लगा कर देख रहे हैं कि चार्जिंग पिन काम कर रही है या फिर नहीं कर रही है। अब हम इसको चार्जिंग में लगा रहे हैं, इसकी वोल्टेज को चेक कर रहे हैं। दोस्तों हम जैसे कि चार्जिंग कनेक्ट कर रहे हैं, अब इसकी वोल्टेज को चेक करेंगे। जैसे कि आप देख रहे हैं दोस्तों ये पुरानी वाली चार्जिंग पिन है। इसको एक एक्सपेरिमेंट के माध्यम से आपको लगाना सिखाना चाहते थे, जैसे कि आप आसानी से एक मोमबत्ती और सोल्डिंग आयरन से लगाना सीख गए होंगे और यह चार्जिंग पिन अच्छे तरीके से काम कर रही है। जैसे कि आप इस चार्जिंग पिन के पॉइंट पर देख रहे हैं, आपके सामने .54 वोल्ट फिक्स आ रही है। दोस्तों यह रिपेयर हो चुका है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर देना। टेक